हेलो एवरीवन, अगर आपको कफ़ बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो गया है ठंडी हवा लगने की वजह से या ठंड की वजह से, और आपको इतना ज़्यादा गले में सूखापन महसूस होता है कि ऐसा लगता है जैसे कुछ तो वहाँ पे खराश के जैसा है और कुछ खुजली के जैसा एकदम से तुरंत होता है, उसकी वजह से आपकी खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि आपको चेस्ट को होल्ड करके रखना पड़ता है अपने आप को कंट्रोल करने के लिए। अगर इस तरीके के सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं तो आप नेट्रम सल्फ 30 की 2-2 बूंद सुबह शाम ले सकते हैं। उससे बहुत जल्दी आपको आराम आ जाएगा। थैंक यू।